नमस्कार दोस्तों, ये है बेल्टॉन का एक यूएसबी वाला डेक। ठीक है। और इसमें एक स्पीकर लगा कर रखे हैं हम इसमें, जो कि अभी यह ऑन तो होता है लेकिन इसमें किसी भी प्रकार के साउंड स्पीकर पे सुनाई नहीं देते हैं। ये देखिए, इसे हम कंप्लीट ठीक करने जा रहे हैं। अगर आपको इसका समाधान सीखना है तो वीडियो पे कंप्लीट बने रहिए। जैसा कि यह तीनों स्विच जो है यह ऑडियो सिलेक्शन के लिए होता है। इसमें एक माइक का और एक ऑक्स का, ठीक है, और एक होता है इस यूएसबी के लिए। ठीक है। तो ये देखिए, हमने इसमें स्पीकर लगा रखा है एक चैनल पर, और इसका ये ऑक्स इनपुट के लिए है। ठीक है। और यह ब्लूटूथ मोड में अभी सेलेक्ट है। इसे कनेक्ट करने पर साउंड जब चलाते हैं, म्यूजिक कुछ बजाते हैं इसमें, तो इसमें किसी भी प्रकार से कोई ऑडियो हमें सुनाई नहीं दे रहा है। तो यह बेंट हम बदल के भी दूसरे चैनल पर टेस्ट किए तो भी सेम उसी स्थिति में है यह। आइए देखते हैं इसमें समस्या क्या है, जो कि यह ऑन होते हुए भी इसमें किसी भी प्रकार के साउंड हमें नहीं मिल पा रहे हैं। तो इसे खोल लेते हैं और देखते हैं। यह इसका ऑडियो सर्किट प्लेट है। ठीक है। यह 4440 का डबल आईसी वाला एम्पलीफायर है, मिनी एम्पलीफायर। ठीक। और यहाँ जब हमने टच करके देखते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा है। मतलब हाथ भी इसमें रखते नहीं बन रहा है, इतना हीट हो रहा है। तो आइए देखते हैं इसका वोल्टेज के माध्यम से कंफर्म करने के लिए कि यह जो आईसी इतना हीट हो रहे हैं, तो क्या इसके ऑडियो के जो यह आउटपुट स्पीकर के लिए होता है, वहाँ पे भी वोल्टेज चेक करके कंफर्म कर सकते हैं। और सबसे पहले हम इस पे बनने वाले जो डीसी सप्लाई होते हैं इसे देख लेते हैं। यहाँ देखिए, यह इसका बैटरी कनेक्शन के लिए होता है। ठीक है। यहाँ एक डायोड के माध्यम से, कैथोड और एनोड के माध्यम से इधर इनपुट बैटरी सप्लाई दिया जाता है, जो कि प्योर डीसी में 12 वोल्टेज के होते हैं। और देखिए, मैं बोल रहा था कि इसके जो बॉक्स कनेक्शन होते हैं वहाँ पे अगर हम इसका वोल्टेज देखते हैं, तो जैसा कि एक ऑडियो एम्पलीफायर में, मतलब इसका जो स्पीकर वाला पॉइंट होता है, उस कनेक्शन पर जितने भी इस ऑडियो आईसी को वोल्टेज लेना होता है चलाने के लिए, ठीक है, तो उसका आधा वोल्टेज इसके स्पीकर के कनेक्शन पर हमें मिलते हैं। सामान्यतः यह सूत्र है। ठीक है, एम्पलीफायर टेस्ट करने के। तो जैसा कि देख रहे हैं, इसे जोड़े हैं, यह इसमें थोड़ा थोड़ा सरसराहट टाइप सा सुनाई दे रहा है, लेकिन सरसराहट नहीं है। स्पीकर पे कुछ हीमिंग टाइप से आ रहे हैं, लेकिन ऑडियो नहीं है। ठीक है। तो अब जब हम इसे कंफर्म करने के लिए पूरी तरीक़े से इसका ऑडियो पे प्लेट पे जो लगे हुए यह स्क्रू है, इसे निकाल लेते हैं और इसका कन्फर्म चेकिंग हम इसे पलट कर करते हैं। ठीक है। और हो सकता है इस यहाँ जो इतना हीट हो रहा है, तो इसका ऑडियो आईसी फॉल्टी हो। ठीक है, मतलब उड़ गया हो। ऐसा कंफर्म होता है कि जब यह बहुत ही ज़्यादा हीट होने लगे तो। ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं एक बार कंफर्म। हमने इसके ऑडियो प्लेट को उल्टा करके रख दिया है। अब जब इसमें ये देखिए, इसका इस प्रकार से आईसी लगा हुआ है। यह एक नया आईसी है। यह 4440 का 14 पिन वाला आईसी होता है, जिसमें इसके मेन जो पॉइंट होते हैं इनपुट के, वह 10-11 नंबर का पिन जो है इसका मेन सप्लाई पिन होता है। और इसमें यहाँ जैसे कि वोल्टेज अगर देखते हैं, इसका इनपुट वोल्टेज और स्पीकर के पॉइंट पर आने वाला वोल्टेज, तो ये देखिए, यहाँ पे इसका मेन इनपुट वोल्टेज जो है 17 वोल्टेज के आसपास बन रहे हैं। ठीक है। और यहाँ 16.9 17 इस प्रकार से दिखा रहा है। ठीक है। यह इसका मेन
मतलब इनपुट वोल्टेज है, ठीक है। और जैसा कि इसके स्पीकर के पॉइंट पे देखते हैं इसका वोल्टेज, जो कि ऑडियो के रूप में बाहर स्पीकर तक कनेक्शन जाता है, वह वाला पॉइंट पे। तो ये देखिए इसमें एक आईसी पर 8 वोल्टेज के करीब दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ जैसे इसके एक आईसी पे हमें फॉल्टी नहीं लग रहा है, लेकिन इसका जो एक साइड है इस आईसी के, तो यह हमें थोड़ा सा गड़बड़ दिखा रहा है, ये वाला, ठीक है, जो पहले नंबर पे है। जैसा कि इसके वोल्टेज देखिए 16 वोल्टेज इनपुट लेते हुए इसका स्पीकर के पॉइंट पे अगर हम देखते हैं तो यह एबनॉर्मल वोल्टेज दिखा रहा है। जैसे इसमें 9-10 वोल्टेज आसपास दिखा रहे हैं, इसमें देखिए यह इसमें सही है, ठीक है। 8 वोल्टेज के तकरीब 8-9 वोल्टेज के तकरीब दिखा रहा है, ठीक है। और ये पहले वाले जो आईसी हैं इसमें एबनॉर्मल, मतलब एक में 10 वोल्टेज के आसपास दिखा रहा है, तो इस एक में 8 वोल्टेज के आसपास। तो चलिए हम इसे निकाल करके डायरेक्ट बदल ही देते हैं, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा गर्म भी हो रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इसे हम निकाल करके इसमें एक नया 4440 का आईसी जो हमने दिखाया उसे लगा देते हैं, ठीक है। और उससे पहले इसे निकालने के बाद में अच्छी तरीक़े से क्लीन करते हुए इसके पॉइंटों को क्लीन कर लेते हैं, ठीक है। और हो सकता है कभी कभी ऐसा होता है कि इसमें ड्राई सोल्ड होने के कारण भी इस प्रकार के ऑडियो आईसी जो है प्रॉब्लम दिखाने लगते हैं, लेकिन इसमें ड्राई सोल्ड का कोई प्रॉब्लम नहीं था। अब चलिए हमने इसमें एक नया आईसी को इंस्टॉल कर दिया है और इसके हीट सिंक को टाइट करते हुए इसमें इसका जो है यह वोल्टेज कंफर्म कर लेते हैं दोबारा, ठीक है। ये देखिए अभी इसमें जो स्पीकर के वायर पर यह 9 वोल्टेज के आसपास दिखाने लगा है, ठीक है। और इसके दोनों पॉइंट पर सेम वोल्टेज दिखा रहे हैं। और यह जो पहला नंबर पे लगा हुआ आईसी है इसमें भी इसी प्रकार से रीडिंग शो हो रहे हैं, ठीक है। यह 17 वोल्टेज मेन वोल्टेज है और यही इनपुट हो करके यहाँ स्पीकर के आउट पर इसका हाफ वोल्टेज शो करता है, ठीक। जैसा कि आप समझ चुके हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दें, और अच्छा लगा हो तो दोस्तों पे शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि यह एक जानकारी मात्र है उन भाइयों के लिए जो इस काम में रुचि रखते हैं, ठीक है। ये देखिए यह कंफर्म है, ठीक है। अभी अब चलिए इसे ऑन करके हमने देख लिया है, इसमें ऑडियो हल्का सा अभी सरसराहट हमें सुनाई दिया है, ठीक है। तो यह जितना साउंड देना चाहिए उतना साउंड इसमें अभी भी नहीं बन रहे हैं, ठीक है। तो इसमें और देखते हैं क्या समस्या हो सकता है। इससे पहले जो है इसका यह पहला आईसी जो है इसमें हमें बॉक्स कनेक्शन अभी नहीं किए हैं, और जिस आईसी को हमने चेंज किया उसी में अभी बॉक्स का कनेक्शन है, मतलब स्पीकर जोड़ रखे हैं, ठीक है। यहाँ ऐसे टच करके देखने पर भी टर टर का साउंड इसके मेन स्पीकर पर सुनाई देने लगता है, और इसमें अभी बहुत ही धीमा सा सुनाई दे रहा है, ठीक है। जैसा कि इसे कंफर्म करने के लिए इस प्रकार से कुछ सिमटी या कुछ ले लें, ट्वीजर वगैरह, और इसके जो मेन होता है वॉल्यूम वाला टोन, उसके इनपुट पॉइंट पर टच करके देखने पर मेन ऑडियो इसका सुनाई देने लगता है, और यह आ रहा है लेकिन हल्का सा आ रहा है। तो देखते हैं इसमें आगे और क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। बाकी यह जो आईसी है यह गर्म हो रहा था बहुत ही ज़्यादा, वह अभी भी कुछ ज़्यादा ही मात्रा में गर्म हो रहे हैं, तो हो सकता है इसका फ़िल्टर कैपेसिटर भी कमज़ोर हो रखा हो। तो चलिए इस फ़िल्टर कैपेसिटर को भी बदल ही देते हैं, ठीक है। इसमें लगा है यह 2200 UF 25 वोल्टेज का, तो हम इसमें लगाएंगे 4700 UF तक के। यह जो कंडेंसर है इसे लगा सकते हैं, 4700 UF 35 वोल्टेज भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो हम इसे ही लगा देते हैं इसमें, और देखते हैं इसका इनपुट वोल्टेज पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है।
यह फ़िल्टर कैपेसिटर भी कभी कमज़ोर होने पर इस प्रकार से आईसी फॉल्ट हो जाता है, मतलब उड़ जाता है। और जब भी हम इसे आईसी को बदलते हैं तो इसके मेन फ़िल्टर कैपेसिटर को भी चेक कर लेना अनिवार्य हो जाता है, ताकि यह प्रॉब्लम जो है दोबारा जल्दी से ना आए। ठीक है, तो इसका मेन फ़िल्टर कैपेसिटर और इस आईसी को नया लगा देने के बाद में यहाँ देख सकते हैं आप वोल्टेज, यह एकदम प्रॉपर अभी वोल्टेज भी 22 वोल्टेज के आसपास बढ़ चुका है। और इसके आउटपुट स्पीकर आउटपुट पर भी इसके हाफ वोल्टेज शो हो रहे हैं 11 वोल्टेज के आसपास। ठीक है, अब चलिए इसका ऑडियो अभी भी पूरी तरीक़ा से नहीं बन पाया है, जो कि थोड़ा सा कम आ रहा है। तो चलिए इसके बैंड सिलेक्शन पर इसका टेस्टिंग करते हैं। यह तो फ़िलहाल ओके हो चुका है इधर का काम। अब यहाँ पे जब हम इसका ऑडियो सिलेक्शन करते हैं वह वाला, यह इसके पहला नंबर का जो है, यह ब्लूटूथ किट को ऑडियो इनपुट के लिए देता है। तो यहाँ पे कभी मॉइस्चर या जंग होने के कारण यह ऑडियो कमज़ोर पड़ने लगते हैं। तो हमने यहाँ से इस पॉइंट से डायरेक्ट कर दिया है ऑडियो के पॉइंट को। अब यह सरसराने लगा है और अच्छी तरीक़े से चल भी जाएगा लगता है। चलिए इसका ऑडियो भी टेस्ट करके देख लेते हैं यह बन पाया या नहीं। आइए इसका आवाज़ सुनते हैं। कुछ इसी तरीक़ा से इस प्रकार के मिनी एम्पलीफायर जो यूएसबी वाले होते हैं, इसे रिपेयर किया जाता है। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी तरीक़ा से छोटे छोटे रिपेयरिंग के टिप्स आपको शेयर करते रहता हूँ मैं। ओके, आपने इस वीडियो को पूरा देखा, इसके लिए तहे दिल से आभारी हूँ मैं। धन्यवाद आपको।